वेलकम टू यूट्यूब चैनल मोटोवर्क। आज मेरे पास टीवीएस अपाची ABS वाला मॉडल है। मैंने इसके रियर डिस्क ब्रेक खुले हुए हैं। मैं दिखाता हूँ आपको। इसके ये डिस्क पैड रखे हुए हैं, पुराने वाले डिस्क पैड जो इसमें देखो कितने घिस गए थे। मैं इसमें ये नए डालूँगा। और इसका व्हील भी बहुत जाम चल रहा था, मैं उसके बारे में भी बताऊँगा। और उससे खटखट की पिछले जो रियर डिस्क ब्रेक होते हैं उनसे आवाज़ आ रही थी खटखट की, उसके बारे में भी, उसको कैसे ठीक करना है वो भी बताऊंगा। तो एक वीडियो में आपको कई चीज़ सीखने को मिलेंगी। ये इसका पिस्टन है, इस पर चारों तरफ डस्ट लगा हुआ था। मैंने इसको साफ करके इस पर डिस्क ब्रेक ऑयल लगा दिया है। इसके ओरिंग अभी सही है, मैं इन्हें चेंज नहीं करूँगा। आपने पिस्टन पे हल्का सा डिस्क ब्रेक ऑयल जो होता है वो लगाना है। हमें कोई अदर ऑयल यूज नहीं करना है इस पर, क्योंकि अगर दूसरा ऑयल यूज करते हैं तो उससे कुछ दिनों बाद रबर रिंग जो होते हैं वो फूल जाते हैं, और रिंग जो होते हैं इसके अंदर वो फूल जाते हैं, और उसकी वजह से पिस्टन टाइट चलने लगता है। तो हमें इसमें केवल डिस्क ब्रेक यूज करना है। और ये जो हमारा बूस्टर है, मैंने इसके जो दोनों पॉइंट हैं इन पर भी ऑयल लगा दिया है। इनको हमें साफ़ कर लेना है पहले, फिर ऑयल लगा देना है, डिस्क ब्रेक ऑयल। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो मैं आपको बताता हूँ। इसको लगाने के बाद जैसे हम इसको लगा देते हैं, ये टाइट नहीं चलना चाहिए। इसके ये आगे पीछे को कुछ इस तरीके से ऐसे मूव करना चाहिए। ये प्रॉब्लम बजाज की गाड़ी में ज़्यादा आती है। ये बूस्टर जो होता है वो जाम हो जाता है, और उसकी वजह से व्हील जाम चलने लगता है। वो इससे भाई क्या करते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन फिर भी जो हमारे डिस्क ब्रेक होते हैं उनकी वजह से व्हील जाम चलता रहता है। तो हमें इसका ध्यान रखना है। ये आगे पीछे को जैसे मैंने दिखाया ऐसे मूव करना चाहिए। और यहाँ पर एक लॉक बना होता है और एक लॉक यहाँ पर होता है। इसी वजह से हमारे जो डिस्क ब्रेक होते हैं उनसे खटखट की आवाज़ आती है। वो मैं आपको बताऊंगा कैसे सोल्व करना है। मैं इस बोल्ट को तो बाद में लगा दूंगा। पूरा डिस्क ब्रेक सेट करने के बाद मैं पहले से लगा देता हूँ। मैंने इसको पूरा खोला हुआ है, अलग निकाल लिया था मैंने इसको। कभी कभी क्या होता है, हम सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन जो बूस्टर है उसकी वजह से व्हील जाम चलता रहता है। हमें उसका ध्यान रखना है। अब देखिए मैं बताता हूँ, जो इसके डिस्क पैड के नीचे लॉक बना हुआ है उसका क्या काम है, और उसकी वजह से खटखट की आवाज़ क्यों आती है। देखिए मैंने इसको लगा दिया। लॉक इसमें नीचे लगा हुआ है, दिख रहा है आपको। और ये दूसरे वाला भी। एक वीडियो में मैं आपकी कई चीज़ें क्लियर कर दूंगा। देखिए मैं इसमें बोट लगाता हूँ। इस पर मैंने हल्का सा ऑयल लगाया हुआ है। अब देखिए, ध्यान से देखने वाली और सुनने वाली बात है। जैसे ही मैं इसका ये बोल्ट लगा रहा हूँ तो डिस्क पैड का जो होल है वो इसके सामने नहीं आ रहा है, हल्का सा वो ऊपर है। देख सकते हो, हल्का सा ऊपर है। तो इसका मतलब है हमारा जो डिस्क पैड के नीचे लॉक है वो सही से बिल्कुल काम कर रहा है। उसका जो प्रेशर है, जो दबाव है, वो डिस्क पैड पर है। ये देख सकते हो। तो हमें क्या करना है, ये हमें डिस्क पैड लगाते टाइम इसी चीज़ का ध्यान रखना है। हल्का सा अगर ये बोल्ट के बिल्कुल सामने आता तो लॉक का जो प्रेशर है, जो दबाव है, वो डिस्क पैड पर नहीं पड़ता, और उसकी वजह से आवाज़ खटखट की उससे डिस्क ब्रेक से आती रहती है। तो इस पर हल्का सा मैंने अंगूठे का दबाव डाला नीचे की तरफ, और ये होल सामने आ गया इसका। इससे क्या होता है, जो हमारे डिस्क पैड होती है वो लूज नहीं रहती, ढीली नहीं रहती वो, और फिर आवाज़ भी नहीं आती। हल्का सा ये ऊपर की तरफ रहना चाहिए होल जो है इसका डिस्क पैड का, और फिर हम अंगूठे से इसके ऊपर दबाव डाल के
जब ये नीचे की तरफ आ जाता है फिर ये बोल्ट लगा देना है। अब ये पूरी तरह टाइट है। अगर ये ऐसा नहीं होता, होल सामने आता रहता है, तो हमें जो नीचे लॉक है उसको बाहर निकाल के हल्का सा मोड़ लेना चाहिए ऊपर की साइड। उससे ये फिर उसके बाद लगा देना चाहिए। जो डिस्क पैड है वो हल्की सी टाइट हो जाएगी और फिर आवाज़ भी नहीं आएगी। तो आवाज़ आने का जो इशू है, जो प्रॉब्लम है, वो मैंने आपको बता दिया। और इसके ऊपर एक नट आता है वो भी मैंने लगा दिया। हमें यहाँ पे इसमें पेंचकस से पहले थोड़ी सी इनकी बीच में दूरी बना लेनी है लगाने से पहले, ताकि लगाने में आसानी रहे। और जो डिस्क ब्रेक की जो डिस्क है वो इसके अंदर आसानी से आ सके, व्हील लगाते टाइम हमें प्रॉब्लम नहीं होगी। इनको थोड़ा पेंचकस से इसमें गैप बना लेना चाहिए। तो मैंने इसको फिट कर दिया है। पहले इसका व्हील बहुत जाम चल रहा था, आप देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल चल रहा है और प्रेशर भी बिल्कुल सही आ गया है। इसमें बिल्कुल सही वर्क कर रहा है अब।